गपशप आपके लिए लेके आया है सर्दी खांसी के लिए 100% श्योर घरेलू उपचार। ये डेफिनेटली अच्छे हैं और इसका यूज़ करने से आपके बच्चों को 100% आराम होगा। तो फर्स्ट हम लोग आज देखेंगे सरसों का ऑयल में क्या क्या इंग्रेडिएंट्स डाल के मसाज के लिए, बेबी को मसाज के लिए रेडी करना है। उसके लिए हमको चाहिए सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल, मेथी दाना, फेनग्रेक सीड्स, अजवाइन, लहसुन, गार्लिक। और ये सब इंग्रेडिएंट्स हर एक मेडिकल बेनिफिट्स के साथ आते हैं। जैसे कि हम लोगों को पता है सरसों का तेल गर्माइश पैदा करता है। फर्स्ट हम लोग पैन लेंगे, उसमें सरसों का ऑयल गरम करने के लिए रख देंगे। सरसों का ऑयल में जैसे बता रही हूँ मस्टर्ड ऑयल मेडिकल बेनिफिट्स के साथ आता है। एक डीकंजेस्टेंट है, कफ कम करने के लिए इसका, सर्दी कम करने के लिए इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। जैसे हम लोग बच्चों को ये डाल के रखेंगे उसके गर्माहट से सर्दी कम होने के लिए हेल्प होता है। अब नेक्स्ट हम लोग मिक्स करेंगे उसमें अजवाइन। अजवाइन भी हम लोगों को पता है अजवाइन थाइमोल के साथ आता है जो एंटी माइक्रोबियल एजेंट है और वो कंजेशन कम करने के लिए डेफिनेटली हेल्प होता है। ये जो मिक्सचर है हर एक इंग्रेडिएंट का आपके लिए बहुत यूज़फुल है। नेक्स्ट हम लोग मिक्स करेंगे मेथी दाना। मेथी दाना बहुत ज़्यादा रिकमेंड करता है क्लियर होने के लिए म्यूकस को, और ये कफ का अर्ज जो होता है, कफ आए जैसा जो लगता है उसको कम करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट हम लोग उसमें डालेंगे लहसुन। लहसुन जैसे कि आपको पता है ड्राई कफ वेट कफ में हाईली रिकमेंडेड है। ये बहुत सारे मेडिकल बेनिफिट्स के साथ आता है। ये सबका मिक्सचर इतना यूज़फुल होगा आपके बच्चे के लिए। ये अभी जो ऑयल रेडी है वो हम लोगों को एक अच्छे से गर्म होने के बाद छन्नी से छन के एक ग्लास के जार में स्टोर करना है, और आपके बच्चों को जब भी चाहिए तब थोड़ा सा निकाल के गुनगुना गरम करके बच्चों को हथेली पे, पैरों पे, सर पे, चेस्ट पे, बैक पे लगा के बच्चों को ढक देना है। ढक सकते हैं इधर सॉक्स से, ब्लैंकेट से, नहीं तो उसके नींद के पहले लगा सकते हैं। उसको जस्ट हम लोगों को बाहर की ठंडी हवा से एक्सपोज नहीं करना है, गर्माहट पैदा करना है लगाने के बाद। ये 100% एक्ट होगा और सर्दी कम होने के लिए हेल्प होगा। नेक्स्ट है खांसी के लिए फॉर कफ सिरप। ये बहुत नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनता है और बहुत हेल्पफुल है। उसके लिए हमको चाहिए गीली हल्दी, शहद, तुलसी के कोई पत्ते। गीली हल्दी जो है वो मेडिकली बेनिफिटेड है। हम लोगों को जैसे पता है टर्मरिक में क्यूरिक्यूमिनॉइड्स रहता है जो मेडिसिनल वैल्यूज़ है, वो एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल और एंटी वायरल एक्ट होता है। आयुर्वेदा में भी इसको बहुत सारा उसका बेनिफिट्स है करके बताया, इसलिए खांसी में हाईली रिकमेंडेड है। बाद में उसमें हम लोग तुलसी के पत्ते भी डालेंगे। तुलसी के पत्ते जो है अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, कोल्ड कम करने के लिए, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए भी यूज़ होता है। ये इन्फेक्शन कम करने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। एक्सपोक्टरन एज एक्सपोक्टरन यूज़ होता है, मीन जो कफ है बाहर निकालने के लिए, और स्मूथ करता है ड्राई कफ को। जो हनी जो मिक्स की हम लोगों ने अभी इसमें, ये रस जो रेडी है उसमें हनी जो मिक्स की, उसमें हनी भी अपने को 2 इयर्स के अबव बच्चों को देना। ये डीमिक्सोट्रोपिन कफ सप्रेस करता है, साथ साथ ये सूटन इफेक्ट्स भी देता है और बच्चों को कफ रिलीव होने में हेल्प होता है। ये डेफिनेटली दोनों भी वेरी यूज़फुल है। ट्राई डेफिनेटली करना और बच्चों को सर्दी खांसी से दूर ज़रूर रखना।